If you don't love me, say it, say it. Stay with me, stay with me, stay with me, stay with me. हनुमान जी आ गए घर के अंदर। चीनी तो वॉशरूम में बैठ जा। नहीं नहीं वो किसी वाला है नहीं, अंदर गुज्जा में बैठा है, बूढ़ा बंदा ना आराम से उसको कुछ मारियो मत।